दोस्तों, क्या आप जानते हैं ब्रिटेन का टॉम नाम का इस शख्स को कुत्ते की तरह रहने का शौक है। टॉम कुत्तों की तरह देखने के लिए हमेशा कुत्तों की तरह ड्रेस पहनते हैं और टॉम सिर्फ कुत्तों की तरह देखने की कोशिश नहीं करते बल्कि कुत्तों की तरह चलते और खाते भी है। ये अमेजिंग फैक्ट जान के आपको कैसा लगा? लाइक एंड कमेंट करके ज़रूर बताइए और ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।